हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो देखें, हम लोग जामा मस्जिद के लिए निकल चुके हैं और अब थोड़ी बहुत देर में जामा मस्जिद पहुंच जाएंगे। हम लोग जामा मस्जिद आ चुके हैं। ये जामा मस्जिद मेन मार्केट है। इसको जामा मस्जिद भी बोलते हैं, चोर बाजार भी बोलते हैं और लाल किला भी बोलते हैं। और इसके जस्ट बिल्कुल सामने देखें, आप लोग को भी दिखाता हूँ, ये लाल किला है। ये लाल किला है, देखो। इसके जस्ट सामने, लाल किले के जस्ट सामने जामा मस्जिद चोर बाजार है। और चांदनी चौक भी इधर से ही रास्ता पड़ता है। तो ये देखें, ये जामा मस्जिद है। अभी हम आपको जाते हैं अंदर, जामा मस्जिद के अंदर कबूतर मार्केट। अंदर कबूतर मार्केट भी है और क्या बोलते हैं इसको, कैट मिलती है वहां पे, मुर्गे वगैरह सब चीज मिलते हैं। ये देखिए, बाहर शूज बिकते हैं यहाँ पे। ये देखें, यहाँ पे सब जगह शूज शूज बिक रहे हैं। शूज, कपड़े वपड़े सब मिलते हैं। मगर यहाँ संडे वाले दिन इतना रश होता है, इतना जाम होता है, बहुत ज्यादा। और ये देखें आप, ये मुर्गा असील मुर्गा है। ये लड़ाकू मुर्गे होते हैं। ये देखें, ये मुर्गा बिक रहा है। ये देखें आप, आगे चलें, आगे कुछ और। ये देखो, ये भी एक मुर्गा है। आगे चलें, आगे और दिखाते हैं। और बहुत से मुर्गे हैं। ये देखो, छोटे छोटे बच्चे बिक रहे हैं मुर्गी के। और ये देसी मुर्गियां भी बिकती हैं यहाँ पे। ये देखें, ये देसी मुर्गी है। और ये देखेंगे असील मुर्गों का सारा, असील मुर्गे हैं। ये देखें, ये असील मुर्गे, देसी मुर्गे हैं। ये सब असील हैं, देसी हैं। अभी मैं आगे वीडियो बनाने जाऊंगा। ये देखें, ये सबसे टॉप, मार्केट के अंदर सबसे टॉप मुर्गा आया हुआ था। ये पब्लिक इसको देख रही थी। और एक व्हाइट मुर्गा। ये लोग मुझे वीडियो बनाने के लिए मना करते हैं, मैं फिर भी वीडियो कंटिन्यू करता हूँ। ये देखें, अभी अभी भी ये कहते हैं, ये देखो, ये टर्की बर्ड है। ये देखो, ये देखो, देखो, ये वीडियो के लिए मना कर दिया था इसने मुझे। फिर मैं अंदर की तरफ आ गया था, कबूतर मार्केट की तरफ। ये देखें, ये देखें, ये कबूतर देखें। ये 400 रुपए का बता रहे थे भाई। बहुत अच्छा कबूतर था ये। और आगे चले, आगे और दिखाते हैं आपको किसके पास जाना है आपको। तो इसकी पूरी मार्केट के अंदर नीली कलर की फड़की इनों की ही है। नीली कलर की फड़की लगाते हैं ये गली के अंदर। ये देखें, अभी और कबूतर दिखाते हैं आप लोग को। बने रहे इस वीडियो में। और अच्छे अच्छे कबूतर और दिखाएंगे आपको। देखो, ये सारे, ये देखो, सहारनपुरी कबूतर आए हुए थे। देखो, इतने बढ़िया ब्रीडिंग सहारनपुरी कबूतर थे ये। और आगे चलें, आपको और आगे दिखाते हैं कबूतर। ये देखें, अब गोले कबूतरों का शौक है। देखो, ये सारे गोले कबूतर हैं। ये सारे गोले कबूतर हैं। देखें, एक से एक कबूतर आता है यहाँ पे, एक से एक कबूतर आता है। अच्छे रिजनेबल प्राइस में मिल जाते हैं, सस्ते भी हैं, महंगे भी हैं। आप बार्गिंग कर सकते हो तो फिर बहुत सस्ते सस्ते कबूतर मिलते हैं। अभी आगे चलें, आपको दिखाते हैं कैसे कबूतर फड़का के दिखाएंगे चाचा जी हमारे। ये देखें, ये काबली कबूतर है, इनके पास काबली मद्रासी कबूतर है। ये देखें आप, ये देखो, ये फड़का रहा है। देखो, पंजाबी कबूतर है, बहुत अच्छा कबूतर है। ये भी पंजाबी कबूतर है। ये देखे, ये पैरेट बिक रहा था वहां पे। ये बोलता है, ये ट्रेंड है पैरेट। ये ट्रेंड है बिल्कुल। अभी देखो, मैं सीट, ये देखो कैसे करेगा, देखना अभी। ये देख, ये भाई 1800 मांग रहे थे, 1000 रुपये लगा दिए थे हम लोग ने। अभी चलो, अब दिखाते हैं आपको, इस गली का शौक भी दिखाते हैं। ये देखो, ये सारे काबली कबूतर हैं। ये पंजाबी गोले कबूतर हैं। यहाँ पे देखो, एक से एक रंगीन कबूतर आ रहा है, एक से एक हसीन कबूतर आता है यहाँ पे। ये देखो, ये कबूतर मार्केट है सारी। यहाँ बच्चे बूढ़े सब कबूतर बेचने आते हैं। यहाँ पे कबूतर बेचने, लेने। ये देखो, छक्का बिकता है यहाँ पे, सब चीज है। आपको अगर सस्ते प्राइस में चाहिए तो आप जहाँ मुझे जरूर जाएं, एक बार कबूतर मार्केट घूम के आए। वहां देखें आप लोग कबूतर मार्केट। ये देखें, काले कबूतर कितना प्यारा है ये। और कबूतर देखें, अभी ये बहुत से छोटे छोटे बच्चे कबूतर बेच रहे हैं, बहुत से आदमी देख रहे हैं। और यहाँ पे कबूतर ही नहीं, बिल्ली, ये देखें, कबूतरों की पायल हैं। ये देखिए, हर रंग की पायल है, बजने वाली है, सब है, सीटी है, छिपी है, सब चीज है। ये देखिए, अभी देखो, ये कबूतर है सारे। ये देखो, ये बच्चे पड़े हैं उनके कबूतर। देखो, सफेद कबूतर कितना बढ़िया है। देखो, ये कांटा कस बोलते हैं इसको, मुखी कांटा कस। ये देखें, ये बहुत महंगे बताए थे इनने। ये देखें आप, और आगे देखते रहें, कबूतर ही कबूतर मिलेंगे आपको यहाँ पे बस। देखिए, ये वही है नीली फड़की वाले। और ये देखें सामने भाई कबूतर लेके बैठे पड़े। ये देखो, ये नीली फड़की वाला यही है। ये देखें, ये भाई ने रफ्ता कबूतर बहुत बढ़िया ले रखा है। मतलब कि बहुत बढ़िया बढ़िया, बहुत अच्छी अच्छी ब्रीड के कबूतर भी आते हैं। कबूतर बंदा पहचानने वाला हो तो अच्छी अच्छी चीजें भी हैं यहाँ पे, बहुत अच्छी अच्छी चीजें हैं। देखें आप लोग, बने रहे इस वीडियो में, देखते रहे। मैं आपको पूरी वीडियो कंटिन्यू करूंगा। देखें आप, अब मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे कपड़े और शूज वगैरह बिकते हैं। देखो, ये देखें, यहाँ देखो, शूज वगैरह, कपड़े वगैरह सब बिकते हैं यहाँ पे।
ये देखें आप, और बिल्कुल सस्ते प्राइस में, बिल्कुल सस्ते प्राइस में आप जामा मस्जिद आए हैं, कबूतर मार्केट के अंदर से भी निकलेंगे तो आपको टी शर्टें 100-150 रुपए में टी शर्टें मिल जाती हैं, सूटकेस मिल जाते हैं 500, 1000, 2000 में सूटकेस मिल जाते हैं, ट्रॉली जिसको बोलते हैं। और अच्छे अच्छे मतलब जूते जो होते हैं, कॉपी जो होते हैं, कॉपी होते हैं, सेकंड कॉपी, थर्ड कॉपी,